एक मुर्गी बादलों में हवाई जहाज के ऊपर जाकर बैठ जाती है। मुर्गी हवाई जहाज के ऊपर अपने लिए एक घोंसला बनाती है और मुर्गी उसी घोंसले में अंडे देती है। कुछ दिन बाद उस अंडे से नन्हे नन्हे चूजे निकलते हैं। एक दिन मुर्गी अपने बच्चों के लिए दाना लाने खेत में जाती है। तभी अचानक बच्चों वाली हवाई जहाज चल पड़ती है। बेचारे मुर्गी के बच्चे नीचे गिर जाते हैं। जब मुर्गी आती तो देखती है कि घोंसले में उसके बच्चे नहीं हैं। मुर्गी अपने बच्चों को इधर उधर घूरती है, मगर बच्चे नहीं मिले। बच्चे जंगल के बीच गिरे थे। मुर्गी अपने बच्चों को देख रोने लगती है और सीने से लगा लेती है। लेकिन मुर्गी के लिए किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।